to the candidates. To sum up, we are on a very happy note and a very, what should I say, after long gap, the elections are due and going to be held in J&K and in time in Haryana. और एक अच्छी चीज है इस बार इस समय में अगर जम्मू कश्मीर में देखें तो फेस्टिवल का भी सीजन है, एप्पल का भी सीजन है, जैस्मीन का भी सीजन है, सेफ्रॉन का भी सीजन है, शिकारा भी है, ट्यूलिप भी है और गुरेज फेस्टिवल भी इसी समय में है। तो सभी चीजें एक साथ कायनात ने इकट्ठी की हैं, उसमें जमहूरियत की उत्सव भी एक ही साथ है। और हरियाणा एज यू ऑल नो इज ए लैंड ऑफ एथलीट्स, ऑल दी एथलीट्स एंड स्पोर्ट्स पर्सन्स हैव डन प्राउड टू द नेशन इन ओलंपिक्स और ऑलमोस्ट इट्स ए नेशनल प्राइड, इट्स ए सिंबल ऑफ नेशनल प्राइड। सूरजकुंड का मेला भी है, पिंजौर का हेरिटेज फेस्टिवल भी है और ब्यूटीफुल राग एंड रागनी भी हैं हरियाणा में, जिनका डेमोक्रेटिक फेस्टिवल में, लोकतंत्र के चुनाव में जम के यूज होगा, ऐसी हमारी उम्मीद है। We made a promise to you that on 3rd of June, when we said we learned two things. So we made a promise that we will keep the election period short. So in true spirit of keeping that promise, now we present the shorter electioneering period and in the best possible and conducive environment. Elections in J&K will be held in three phases. So this is a shorter period. This is a much shorter period, much shorter than even the parliamentary elections, which were five. 20th of August, just the next day of the Amarnath Yatra being complete, the 19th. Would be the date of notification for the first phase, nominations till 27th, scrutiny on the next day 28th, and date of poll will be 18th of September, and it's a Wednesday. We are also keeping that in mind, not keeping Fridays and Mondays to give a longer holiday spell. Second phase would be on 29th of August, and the statutory period of nominations and all, poll being on 25th of September. And phase 3, nomination on 5th of September, and every voting finishing on 1st of October. So, counting would be on 4th of October, and everything would be over, bind up on 6th of October. We can show you the map also. It's the how the scheduling is being done. The yellow portion is first. The yellow portion would have the districts of Kishtwar, Ramban, Doda on this side, Jammu side, and Anandnag, Fulwama, Shofia, and Kulgaon in the valley. The second phase would be Gandhabal, Srinagar, Badgaon in the valley side, and on the Jammu side, Poonch, Rajouri and Riyasi. And then the forces move up. So North Kashmir in the upper ridges, and also the Jammu and Udhampur, Samba and the Katua region. This is what would be the schedule there. If we come to the schedule of Haryana would be in the last phase, exactly coinciding with the third phase of J&K, nomination being on 5th of September, last date of making nomination on 12th of September, date of poll 1st October, and date of counting coinciding with J&K on 4th of October, everything to be over on 6th of October. So friends, and through you, we appeal
to all the voters of Haryana and J&K to participate in largest possible number in the Festival of Democracy. Thank you. Thank you. Thank you, sir, for the very comprehensive briefing. Now we will have the round of questions. I would request every one of you to please raise your hand, whoever wishes to ask a question. The mic. We will. Excuse me, please. The person in the second row, green t-shirt. Please introduce yourself also. Yes, please. सर मेरा नाम ताबिश कमाल है मैं जम्मू कश्मीर के गुलिस्तान और जेके चैनल से हूं मैं पूछना चाहता हूं कि आज उमर अब्दुल्ला ने एक सवाल उठाया कि जो ट्रांसफर पोस्टिंग हुई है वो बायस्ड हुई है उस पर इलेक्शन कमीशन क्या करेगा और दूसरा ये कि अमरनाथ यात्रा में बहुत ज्यादा डिप्लॉय वहां पर फोर्सेज हैं तो अब आप लोग कब वहां पर फोर्सेज डिप्लॉय करेंगे जिससे लोग इंश्योर हो सके मतलब कि वो सुरक्षित हैं महफूज हैं और वोट करने के लिए बाहर निकले Please give the mic to the media person in the purple shirt. मैं संजय शर्मा हूं आज तक से मेरा सवाल यह है कि महाराष्ट्र विधानसभा का कार्यकाल भी 25 को ही समाप्त हो रहा है 26 नवंबर अक्टूबर नवंबर को तो क्या वजह है कि इसके साथ ही चुनाव नहीं कराया जा रहा है तो राजनीतिक हलकों में कहा जा रहा है कि ये कोई पॉलिटिकल कुछ ऐसा है तो निर्वाचन आयोग क्या सोचता है इस बारे में बहुत आसान है ये कहना और आपका पूछना भी प्लीज गिव द माइक टू द पर्सन बहुत ही आसान है पूछना इन द ब्लू शर्ट आई विल आंसर सेकंड लास्ट रो हेलो हेलो सर नीरज हूं न्यूज 18 इंडिया से हमारा सवाल है कि जम्मू क्षेत्र में हाल के वक्त में आतंकी गतिविधियां बढ़ी हैं और आपने कहा भी था अपने चुनाव दौरे के दौरान जम्मू कश्मीर में कि बाहरी शक्ति हो या आंतरिक शक्ति कोई भी चुनाव को रोक नहीं सकती इस बार जम्मू कश्मीर में आतंकवादी गतिविधियां जो बढ़ी हैं वो कितनी बड़ी चुनौती है और दूसरा हमारा एक सवाल है कि पहले भी ऐसे चुनाव कार्यक्रम रहे हैं कि जब एक साथ अवधि खत्म हो रही है जैसे हरियाणा और महाराष्ट्र की एक साथ खत्म हो रही है एक आगे पीछे थोड़ा एक ही महीने में तो आपने बाद में घोषणा किया लेकिन मतगणना एक साथ किया क्या ऐसी कोई संभावना महाराष्ट्र को लेकर इन दोनों चुनाव के साथ आने वाले वक्त में क्लब होने की है या महाराष्ट्र और झारखंड के विधानसभा चुनाव अलग होंगे सर सो वी विल टेक मोर क्वेश्चंस और यू वुड लाइक टू रिस्पॉन्ड एक और प्लीज गिव द पर्सन द लास्ट उधर चले जाइए दिस साइड वी विल टेक सम क्वेश्चंस प्लीज ट्राई लास्ट में ब्लैक शर्ट थोड़ा जल्दी चले जाइए आप प्लीज हेलो सर मैं गौरव श्रीवास्तव हूँ टाइम्स नेटवर्क से सवाल ये सर कि जम्मू कश्मीर को लेकर हालिया मीटिंग हुई थी होम सेक्रेटरी के साथ और जाहिर तौर पर चुनाव आयोग ने बहुत तैयारियां की हैं खास करके कुछ ऐसे कैंडिडेट्स हैं जिनको बहुत ज्यादा थ्रेट है आपने कहा कि हम उन्हें पर्याप्त सुरक्षा देंगे किस तरह की सुरक्षा की डिटेल्स रहेगी या किस तरह की उन्हें सुरक्षा कैटेगरीज दी जाएगी ताकि वो महसूस कर सकें खास करके वो इलाके जो कि बहुत ज्यादा आतंक प्रभावित क्षेत्र रहे हैं और जम्मू कश्मीर से ही जुड़ा दूसरा सवाल ये है कि सर जैसा कि पूछा कि जो ताबड़तोड़ ट्रांसफर हुए 198 अधिकारियों के उसमें राजनीतिक आरोप लगा रहे हैं कि चुनावों की घोषणा को देखते हुए कहीं ना कहीं इंटरफेयर करने की कोशिश जो है वो एलजी की तरफ से वहां पर जम्मू कश्मीर में की गई है और जिस तरीके से 15 अगस्त को अधिकारियों को बुलाया गया और उसके बाद उन्हें ट्रांसफर की जो तरीके जिस तरीके से हुए वो कहीं ना कहीं चुनाव में एक तरीके से निष्पक्षता पे सवाल खड़े कर रहे हैं सो लेट मी टेक दिस क्वेश्चंस फर्स्ट पहले लास्ट और फर्स्ट क्वेश्चन को पहले लेता हूं Transfers and postings in J&K. आज सुबह में हुई है तो पहली बात तो शायद हमारा अनाउंसमेंट काफी जल्दी हो गया लोगों को ये शायद इतनी जल्दी की उम्मीद नहीं थी बट एनी वे जो अभी हमने चेक किया है उसमें शायद एक एसपी हैं और चार डीसीज हैं बाकी सब फील्ड रिलेटेड उतने नहीं हैं बाकी अभी हम डिटेल्स चेक करेंगे एमसीसी लगने से पहले ट्रांसफर करना ना करना सरकारों के अधीन है लेकिन अगर किसी भी सूरत में किसी भी समय में कोई भी अधिकारी
के बारे में कोई भी लेवल प्लेइंग फील्ड डिस्टर्ब होने की सूचना आती है तो उस पर आयोग अपने हिसाब से जांच करके कार्य करेगा इररिस्पेक्टिव ऑफ द टाइमिंग ऑफ द ट्रांसफर। ऐसा भी हो सकता है कुछ आज ट्रांसफर हुए हो, ऐसा भी हो सकता है कुछ पहले ट्रांसफर हुए हैं। वील बी एब्सोल्यूटली क्लियर इन आर रिजॉल्व टू एंश्योर दैट द डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स बिहेव एब्सोल्यूटली इम्पार्शियल विदाउट इवन वन चिंच बींग हियर एंड देयर। अमरनाथ जी की जो यात्रा है वो खत्म होगी 19 तारीख को, हमने पूरा असेसमेंट होम मिनिस्ट्री के साथ भी और फील्ड में भी और डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स के साथ भी किया, वहां भी पर्याप्त मात्रा में फोर्सेस अमरनाथ जी की यात्रा के लिए उपलब्ध हैं, उपलब्ध रहेंगी और सफिशिएंट मात्रा में बटरेस की जाएंगी, स्ट्रेंथन की जाएंगी, जितनी जरूरत होगी उतनी की जाएगी। लेकिन जो पूरा माहौल हम वहां देख के आए और जिस सोच के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा, जैसे मैंने कहा ना, दुनिया देखेगी नापाक इरादों की शिकस्त की कहानी। फोर्स से ज्यादा जरूरी क्या है? फोर्स से ज्यादा जरूरी है वहां की आवाम का विश्वास और उनका अपने लिए अपनी सरकार देने का जज्बा और जमहूरियत के फेस्टिवल को उसकी उसको आगे बढ़ाने की जो ललक हम देख के आए, हमें उम्मीद है कि लोग ही उसका बहुत भरपूर जवाब देंगे। बट नंदिलेस सफिशियंट फोर्सेस विल रिमेन टू डील विथ एनी इवेंचुअलिटी वट एवर कम्स ऑन द वे। सिक्योरिटी थ्रेट्स टू द कैंडिडेट्स to the districts, to other vulnerable positions or areas would be thoroughly under radar of the establishment and will be taken care of. Mudda ek hi hai. Mudda ye hai ki jo 2024 ke parliamentary election mein buniyad rakhi gayi, इमारत उससे भी बुलंद होनी चाहिए, ये ही रिजॉल्व है। महाराष्ट्र का चुनाव और हरियाणा का चुनाव एक साथ देखिए, पहले महाराष्ट्र और हरियाणा एक साथ हुए थे, 3 नवंबर हरियाणा की डेट है तो 26 नवंबर महाराष्ट्र की डेट है, राइट। उस समय में J&K वॉज ए नॉट ए फैक्टर, so one could have gone little later. This time there are 4 elections in this year and 5th election just immediately after this, that is to start with J&K, Haryana, Maharashtra, Jharkhand and Delhi. So depending on the forces, requirement of forces, which is as I said, which is in a higher tone in J&K, हमने दो चुनाव को एक साथ करने का निर्णय लिया। और फिर ऐसा नहीं कर सकते कि जब J&K अनाउंस करें और J&K चल रहा हो तो उसके बीच में दूसरा अनाउंस करें, और साथ ही साथ और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं। वो फैक्टर्स क्या हैं? अभी महाराष्ट्र में बारिश भी थी, BLOs का वर्क करना बाकी है और बहुत सारे फेस्टिवल्स भी हैं जिसको हमें शेड्यूल करने में देखना है, दैट इज लाइक गणेश फेस्टिवल, पितृपक्ष, नवरात्रि, दिवाली, ऑल दैट पुट टुगेदर, दिस इज व्हाट वी थॉट दैट वी कैन हैंडल एज 2 इलेक्शंस एट ए टाइम, सो देयरफॉर वी डिसाइडेड टू गो दिस। एंड इन एनी केस इट इज विद इन 6 मंथ्स ऑफ द शेड्यूल ऑफ द टर्म ऑफ द असेंबली विच इज एंडिंग। I think I have answered all. Yes, sir. Next. Please give the mic to the lady in the third row. This one. Jaldi jaiye thoda. Third row. Thoda jaldi leke jaiye mic, please.
माइक थोड़ा एक्स्ट्रा।